आपको बार बार छींक आती है या किसी खाने से एलर्जी होती है? ये हो सकती है एलर्जी की निशानी। चलिए जल्दी से जानते हैं हम कॉमन एलर्जीज और उनके सिम्टम्स। सीजनल एलर्जीज, पोलन, वेदर चेंज से स्नीजिंग, रनिंग नोज, इची आईज। फूड एलर्जीज, पीनट्स, डेयरी या सी फूड से स्वेलिंग, स्किन रैशेस या ब्रीदिंग इश्यूज। डस्ट एलर्जी, धूल मिट्टी से स्नीजिंग, इची थ्रोट या एस्थमा अटैक्स। पेट एलर्जी, डॉग्स कैट्स के पास जाकर वाटरी आईज, रनी नोज या स्किन रैशेस। स्किन एलर्जीज, परफ्यूम, केमिकल्स या फूड से रेड पैचेस, इचिंग या रैशेस। एलर्जीज को लाइटली न लें, आज ही हमसे संपर्क करें। फॉलो करें फॉर मोर हेल्थ टिप्स।